इस वक्त सैलाब ने पूरे मुल्क में तबाही मचा दी है। ये भी आज की बात नहीं, जब मैं छोटा सा था तो मुझे याद है हमारे बुरेवाला के नवा में आई थिंक साहू का यह हेड इस्लाम, तो वहाँ इस तरह सैलाब आते थे तो हम ऐसे थैले बनाकर जिसमें बिस्किट और निम्को और कुछ खाने पीने की ऐसी चीज़ें जो कि ड्राई हो और बैग्स बनाकर दे के आते थे। और आज भी साहू का में वही सैलाब है। लेकिन आप ये देखें इन 20-25 सालों में जो यहाँ के MNAs थे, जो यहाँ के MPs थे, उन सब के बच्चे यूरोप और अमेरिका में सेटल हैं, जबकि आप आज भी उसी सैलाब का शिकार है।